तो गाइस फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ अभी साइट पे, और साइट पे अपना जो पोकलेन मशीन है मिट्टी कटिंग वाला काम कर रहा है अभी। और फिलहाल मैं नज़दीक में जा रहा हूँ अभी, और फिर मैं बता रहा हूँ आपको किस प्रकार से मिट्टी वाला कटिंग जो काम होता है ये बता रहा हूँ। मैं आपको दिखा रहा हूँ किस प्रकार से पोकलेन मशीन से अपना काम चलता है कंपनी वाला। आप देख सकते हो यहाँ पे अभी ये वाला जो काम है ये पूरा कंप्लीट किए हैं अभी, किनारे वाला, और अभी चालू है, अभी पूरा कंप्लीट करना है सबको। क्योंकि कंपनी साइट में हमेशा गड्ढा लेना पड़ता है, और काफ़ी गड्ढा भी है ये साइट अभी तो।